नमस्कार सांग मैंने मो ना हूँ अविनाश आप देखुं अभिज्ञान आज केन्दुझर ब्लॉक 2 रे आम जी आज काइंझार वाटरफॉल को आम आज पहुँचीचु अलरेडी आप देखिपे पछरे गाड़ी चली ये हूँ कांजीपाणी घाटी यू 20 किलोमीटर काइंझार वाटरफॉल। तो चलतु डेरी नक आरंभ करवा काइंझारी वाटरफॉल टी। तो आज आम बुली जावा काइंझारी वाटरफॉल जमीक मुझे काइंझारी वाटरफॉलटा पड़े आम केन्दुझर जिले में केन्दुझर सदर महकुमार पाखापाखि 38 किलोमीटर दूर पड़ो ये आम काइंझारी वाटरफॉल टी। सेठी गोटे गाँ अच्छी कोपत डीहा से कोपत डीहा गाँ पाखरे काइंझारी वाटरफॉल टी अवस्थित। कह गले यहाँ तीन थाकिया माने तीनटा लेयर रे पानी की पड़ुची। जदि आप फास्ट आसबे तो आपको लगे ये कौन एक्चुअली 3टा वाटरफॉल अच्छी किंतु ना यहाँ हूँ गोटाए वाटरफॉल जहाँ ना हूँ काइंझारी वाटरफॉल। तो चलतु बुली जावा जाना चेष्टा करवा पूरा A to Z ऑफ काइंझारी वाटरफॉल। तो लेट्स स्टार्ट दिस इंटरेस्टिंग वीडियोस। देखो मु जो इंट्रो कहते आप फास्ट देखिपे से जगह ना हूँ कांजीपाणी घाटी। कांजीपाणी घाटी माने से रोडटा हूँ आम पाललहड़ा अनुगुल पाललहड़ा केन्दुझर NH 49 आसबे कांजीपाणी घाटी को सेठू आपन जीवे गोनासिका गुप्त गंगा रोड रे। जदि आप मो गोनासिका गुप्त गंगा वीडियो देखी ना केमती आसबे तो यार महात्म्य कौन रही तो जाना चाहिए तो निश्चिंत आप देखु मो डिस्क्रिप्शन लिंक देती से गोनासिका गुप्त गंगा वीडियो देखिए। ऑलरेडी 20 ରୁ 25 लोक देखी सारे। तो वीडियो मुझे लेंथी न करा मुझे गोनासिकार ही स्टार्ट करुच्ची जहाँद्वारा आपंकर मूल्यवान समय बचा सहित मत भी इजी हम। आम तो वीडियो स्टार्ट करवा ता पूर्व मुझे क्वेश्चन पचार कहतु। क्वेश्चन टी हूँ केन्दुझर रे केतोटी ब्लॉक अच्छी ब्लॉक केन्दुझर रे केतोटी ब्लॉक अच्छी मु आंसर देवी वीडियोर लास्ट रे। यार ठीक आंसर जानापे आप वीडियो को लास्ट जाए देखु। देखु मुझे कहती मु वीडियो स्टार्ट करी गोनासिकारु गोनासिकारु आमर से काइंझारी वाटरफॉल टी पाखापाखि 11 किलोमीटर दूर में पड़ो। आमर काइंझारी वाटरफॉल रोडटा पूरा नुआ रोड होती मस्त लगुच बहुत भल लगुच। आप देखिपे वीडियो रे पहाड़ी रास्ता अच्छी आदि आप बाइक बा कार रे बुलिया को आसबे तो निश्चित बहुत मजा नहीं पारे। आमर गोनासिका गुप्त गंगा और काइंझारी वाटरफॉल मध्य गोटे घाटी पड़ो माने जो पहाड़ी रास्ता पड़ो से घाटीर ना हूँ जंतारी घाटी। तो आप जंतारी घाटी क्रॉस कर सारा पर से गोटे 3 छकिया रोड पड़ो माने आपड़ सीधा जीवेनी सेठू आप जीवे राइट ने डाहाण पट को जीवे डुमुरिया रोड गाँ आड़े आमको जीवाकू अच्छी। काइंझार मु काइंझार वाटरफॉल ये पड़ तो केते बाट हम आपण गाँव केते बाट हम आज्ञा 6 किलोमीटर रास्ता साइड पड़ो ना। हाँ चल चल फोटो फोटो उठे ना आम यहाँ देखू लोक मैंने ओडिशा लोक आप भी आसवे। देखो यू 6 ରୁ 7 किलोमीटर पड़ो आम काइंझारी वाटरफॉल टी। आप देखिपे सिंगल रोड अच्छी कि लोकेशन आउ सनसेट टाइम तो बहुत सुंदर लगुच ड्राइव करने। तो चलते आगू आगू जीवा। गाड़ी मोर सब 1,11,111 देखो ये गाँव ना हूँ हाथीशेला। आप देखिपे किसी काठर अस्थायी घर अच्छी तो बुझीपे हाथीशेला एक बड़ साप्ताहिक हाट हुए माने सप्ताह को थरे हाट हुए कि कौ डेट रे हुए मु तो जान जदि आप लोकाल होते तो कमेंट कर जनातु जे कौ बारे आम हाथीशेला साप्ताहिक हाटटी होउछि। देखो फाइनाली आम पहुँचीगला आम डेस्टिनी माने आम काइंझारी वाटरफॉल। आप देखिपे पूरा रोड साइड रे अच्छी वाटरफॉल टी। तो चलतु डेनकर जल्दी आम वाटरफॉल रो मजा नबा।
आपको लगुव पानीटा उल्टा केमती जाऊँगी एक्चुअली एटा मुझे रिभर्स कर देछि सॉफ्टवेयर तो मजा लगुच देखा से तो मुझे रिभर्स कर देछि पानीटा उल्टा जाऊनी एक्चुअली सीधा ही जाऊँगी देखो मुझे जमी कहूली स्टार्टिंग रे जे 3 लेयर है पानी पड़ुची आपण एठी गाधेबार मजा नहीं पारिबे बढ़िया प्लेस अच्छी किंतु शिउली मध्य अच्छी तो आपण गाधेला बेले निश्चिंत केयरफुली गाधेबे गोड़ खसिबार बहुत चांसेस अच्छी तो मजा नवा किंतु टिके केयरफुली की बेस्ट टाइम हूँ आमर नवेम्बर माने शीत स्टार्ट रु शीत एंड माने मार्च जाए तो नवेम्बर रु मार्च मध्य बहुत भिड़ खासकर नुआ वर्ष पालन पर मकर संक्रांति डिसेम्बर 25-26 कॉलेज स्टूडेंट आमर फैमिलीज बंधु बांधव फ्रेंड सर्किल लोक आसी तो पिकनिक मनाई था पिकनिक एटा बेस्ट प्लेस आमर खास कर केन्दुझर लोक एमती नुह केवल केन्दुझर लोक मैंने ओडिशा तथा ओडिशार सीमावर्ती लोक मैंने आसी पिकनिक करते तो निश्चिंत एक बढ़िया टूरिस्ट प्लेस जदि आप केन्दुझर जदि आप फ्री टाइम अच्छे तो आप निश्चित गोनासिका गुप्त गंगा सहित कांजी पानी घाटी दे आप काइंझारी वाटरफॉल एंजॉय करि परिबे मु मझे क्वेश्चन पढ़ी केन्दुझर रे केतोटी ब्लॉक रही तो तार उत्तर हूँ 3टी सब डिविजन रे 13टी ब्लॉक रही केन्दुझर बहुत सुंदर वाटरफॉल रोड साइड रे अच्छी सब इम्पोर्टाट कथा आपड़ चाहिए आराम रे पिकनिक करेंगे ये जड़े बोधे भाई आम पिकनिक करूला पहुँचलु जदि भिडियोटी भल लगुच आप निश्चय लाइक करूँ अलरेडी संध्या हो गलानी तापर भी आपको आम भिडियो देखापी चेष्टा जारी रखीचु जदि भिडियो भल लगुच तो निश्चित कमेंट करूँ जदि चैनल रे नुआ अच्छा तो निश्चित भाव सब्सक्राइब करूँ जदि आप केन्दुझर एरिया रही प्रकृति प्रेमी होते तो निश्चित भिडियो शेयर करेंगे जहाद्वारा मोर भिडियो कर मूल्य सार्थक हो पार आज आम फेरी जीवु ये काइंझार डैम रु एबे आम जीवु केन्दुझर कैमेरामैन लिखुन को सहित मु अविनाश पुणी देखा ओडिशार अन्य एक जगह अन्य एक प्लेस रे विदा दियंतु से पर्यंत जोर रे कहंतु जय जगन्नाथ।